तो यहाँ पर ये लड़का अपना घमेला धो रहा था और तभी यहाँ पर इस जमीन के अंदर से मछलियां निकल रही होती है। और जब ये लड़का देखता है तो देखकर चौंक जाता है और फिर जब ये हाथ डालता है तो इसमें कोई भी मछलियां नहीं मिलती। फिर जब ये आगे आकर इस मिट्टी को हटाता है तो इसे ढेर सारी मछलियां दिखाई देती है। और जब ये लेने के लिए हाथ बढ़ाता है तो पता नहीं क्या चीज इस मछली को अंदर खींच लेती है। तो आखिर ये मछली कहाँ चली गई, आगे क्या हुआ जानने से पहले अगर आप अपने भाषा से अच्छा प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपने वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा कि आप अपने माँ से बिल्कुल भी प्यार नहीं करते। और फिर ये जैसे जैसे खोता है इसे मछलियां मिलती जाती है और जैसे ये इस गड्ढे में हाथ डालता है वैसे ही ढेर सारी मछलियां निकलने लगती है। और अंत में आप देख सकते हैं कि इसने एक बार में ही कितनी सारी मछलियां पकड़ ली है और ये सारी की सारी मछलियां लेकर घर चला जाता है।